एंटीबायोटिक सिरप किस बीमारी में दिया जाता है, हम यहाँ सभी तरह के एंटीबायोटिक सिरप के बारे में जानेंगे। तो गाइस शुरू करते हैं। तो सबसे पहला हमारा एंटीबायोटिक सिरप आता है मैकपोर्ड 100। आप देख सकते हैं मैकपोर्ड 100, इसके अंदर सिफोडॉक्सिम होता है और ये मैक्लोड्स कंपनी द्वारा बनाया जाता है। और ये जो है सिफोडॉक्सिम का सिरप होता है। आप जो है ब्रांड नेम के साथ जो है साल्ट का भी ध्यान रखिए कि कौन से ब्रांड नेम के साथ कौन सा साल्ट है, क्योंकि साल्ट का जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। तो अब इसके यूज के बारे में हम जान लेते हैं कि किस बीमारी में दिया जाता है बच्चों को। तो ये एंटीबायोटिक सिरप टाइफाइड फीवर मतलब मियादी बुखार जब होता है बच्चों को तब इसे दिया जाता है, या फिर स्किन इन्फेक्शन, त्वचा में संक्रमण हो जाता है, त्वचा में जो है खाल में इन्फेक्शन हो जाता है तब इसको दिया जाता है, या फिर साइनेटिस एक बीमारी होती है फेफड़ों की जिसमें जो है नजला हो जाता है, एकदम से मौसम बदलने से बच्चों को जुकाम छींके और कोल्ड हो जाता है तो उसे हम साइनेटिस बोलते हैं। तो साइनेटिस में भी इसका यूज होता है। फिर हमारा अगला सिरप आता है किलेबाम सिरप। आप देख सकते हैं किलेबाम एंटीबायोटिक सिरप होता है। इसके अंदर एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लोवेनेट होता है। ये एल्केम कंपनी द्वारा बनाया जाता है और इसका जो यूज किया जाता है वो किया जाता है एयर इन्फेक्शन, कानों में जब संक्रमण हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, या फिर आई इन्फेक्शन, आंखों में संक्रमण हो जाता है तब इसको दिया जाता है, या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है दिया जाता है। तो ये इसके यूज होते हैं और ये भी बहुत अच्छा एंटीबायोटिक सिरप होता है। फिर नेक्स्ट आता है ऑफ्लोमेक एम सिरप। ये ऑफ्लोमेक एम सिरप जो होता है इसका यूज होता है डायरिया में। डायरिया मतलब जो उल्टी दस्त लग जाते हैं बच्चों को, बहुत ज्यादा पोटी होने लगती है तब इसको दिया जाता है, या फिर यूटीआई इन्फेक्शन, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन मतलब मूत्र नली में जब संक्रमण हो जाता है बच्चों की पेशाब की नली में तब इसको दिया जाता है, या फिर स्टमक अल्सर मतलब पेट के अंदर जब अल्सर हो जाते हैं तब इसको दिया जाता है। इसके अंदर ओफ्लोक्सासिन एंड मेट्रोनिडाजोल होता है, मैक्लोड्स कंपनी का होता है। तो ये सारे इसके यूज होते हैं। फिर नेक्स्ट आता है लेंजोमेक टीएस सिरप। आप देख सकते हैं इसके अंदर लेंजोलिड होता है और ये भी मैक्लोड्स कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसके अंदर लेंजोलिड जो होता है इसका जो यूज होता है गाइस वो होता है नमूनिया, जब बच्चों को नमूनिया हो जाती है तब इसको दिया जाता है, या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है तब इसको इस्तेमाल में लिया जाता है, या फिर स्किन इन्फेक्शन, त्वचा में संक्रमण हो जाता है तब भी हम इसे इस्तेमाल में लेते हैं। फिर हमारा अगला सिरप आता है कोलिजल डीएस सिरप। आप देख सकते हैं इसके अंदर कोलिस्फिन होता है, इसके अंदर कोलिस्फिन सल्फेट होता है और ये मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसका इस्तेमाल हम बच्चों में तब करते हैं जब बच्चों को डायरिया मतलब उल्टी दस्त लग जाते हैं तब इसको दिया जाता है, या फिर यूटीआई इन्फेक्शन मतलब मूत्र नली में संक्रमण हो जाता है तब इसको दिया जाता है, या फिर स्टमक इन्फेक्शन, पेट के अंदर आंतों के अंदर जब जो है पेट में इन्फेक्शन हो जाता है बच्चों के तब भी इसको इस्तेमाल लिया जाता है। काफी अच्छा सिरप होता है। गाइस आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इस वीडियो का, जो आपको नॉलेज जो है आगे भी आपको याद रहेगी तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर नेक्स्ट सिरप आता है जीफी सिरप जीफी 100 जो कि सिफेक्सिम होता है इसके अंदर कंटेंट, और ये जो है एफडीसी कंपनी बनाती है। काफी अच्छा सिरप होता है। इसके अगर हम यूज की बात करें तो टाइफाइड फीवर मियादी बुखार में इसे दिया जाता है, काफी अच्छा रोल होता है मियादी बुखार में, या फिर बोन इन्फेक्शन, हड्डियों में संक्रमण हो जाता है बच्चों के, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कमजोर होते हैं, हड्डियों में संक्रमण होता है तब भी इसको दिया जाता है, या फिर आरटीआई इन्फेक्शन मतलब रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन मतलब सांस नली में जो संक्रमण होता है उसे हम आरटीआई इन्फेक्शन बोलते हैं, सांस लेने में दिक्कत होती है तब भी इसको बच्चों को दिया जाता है ये सिरप। फिर नेक्स्ट आता है हमारा सेल्फी सिरप। आप देख सकते हैं सेल्फी, इसके अंदर जो होता है सेफ्यूरोक्सिम होता है। सेफ्यूरोक्सिम काफी हाई एंटीबायोटिक होता है और इसका जो यूज किया जाता है बच्चों में वो किया जाता है हेड इंजरी, जब सिर में चोट लग जाती है बच्चे का सिर फट जाता है तब इसको दिया जाता है, या फिर बोन इन्फेक्शन, हड्डियों में संक्रमण हो जाता है तब भी इसको इस्तेमाल में लेते हैं, या फिर नमूनिया, ठंड लग जाने से नमूनिया हो जाती है बच्चों को तब भी इसको इस्तेमाल में लिया जाता है। फिर हमारा अगला सिरप आता है स्पोरेडेक्स सिरप। आप देख सकते हैं स्पोरेडेक्स सिरप होता है, इसके अंदर सेफ्लोक्सिन होता है और इसका जो यूज किया जाता है वो किया जाता है माइल्ड फीवर मतलब हल्का बुखार होता है बच्चों को तब इसको दिया जाता है, या फिर वूफिंग कफ का मतलब होता है काली खांसी में इसका काफी अच्छा रोल होता है, या फिर लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है तब भी इसको बच्चों को दिया जाता है सिरप।
तो ये सारे सिरप जो है एंटीबायोटिक सिरप होते हैं जो अलग अलग बीमारियों में दी जाते हैं। तो गाइस आपको हमारी दी गई अच्छी जानकारी सही लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें।